हेलो नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में गाइस हमारे पास कुछ ये ब्लूटूथ कार्ड है। ये देखिए, कुछ इस तरह के ब्लूटूथ कार्ड होते हैं और ये कुछ इस तरह के ब्लूटूथ कार्ड है। इस तरह के भी मिल जाएंगे। और गाइस कुछ ऑडियो एम्पलीफायर भी हमारे पास बोर्ड है। ये देखिए, ये है 3110 ऑडियो एम्पलीफायर बोर्ड। ठीक है गाइस, जो कि 15+15 वाट का आउटपुट देता है। ठीक है गाइस, और इसको तो आप जानते ही होंगे, ये बहुत ही मतलब फेमस मॉड्यूल है चार्जिंग के लिए। 4056 इसका नाम है, TPA 4056, जो कि चार्जिंग के लिए यूज़ किया जाता है। लिथियम आयन सेल को चार्जिंग करता है ये गाइस। और भी आप इससे लिथियम पॉलीमर बैटरी भी चार्ज कर सकते हैं। और देखिए गाइस, एक इस तरह का ब्लूटूथ कार्ड भी हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है। ये देखिए, ये गाइस ज़्यादातर ये वाला जो कार्ड है गाइस, ये ज़्यादातर ना जो हमारे एम्पलीफायर डीजे वगैरह होते हैं उनमें यूज़ होता है ये वाला कार्ड। और ये वाला जो है, ये हमारे जो होम थिएटर होते हैं उनमें यूज़ होता है। और जो सस्ते वाले एम्पलीफायर आते हैं 4440 वाले, उसमें भी ये मोस्टली लगा हुआ आता है उसमें। और गाइस ये वाला जो है, ये अभी किसी में लगता नहीं है, पर ये 5 वाट का आउटपुट देता है गाइस। 5 वोल्ट यहाँ से, ये जो 2 पिन देख सकते हैं, यहाँ से 5 वोल्ट इन करते हैं और यहाँ से हमारे लेफ़्ट और राइट सिग्नल इनपुट करते हैं। यहाँ से हमारे 2 आउटपुट है, 1 और 2, 2 आउटपुट यहाँ से निकलते हैं। ठीक है गाइस, 5 वाट तक ये आउटपुट दे सकता है ये वाला एम्पलीफायर बोर्ड। इससे पहले गाइस इस तरह के एम्पलीफायर बोर्ड आया करते थे। ये देखिए, ये आपने शायद देखा होगा पहले, जिसमें एक IC लगी हुई थी, ये वाली छोटी वाली IC। और यहाँ इस सिंगल IC से सिंगल स्पीकर वर्क करता था। ये देखिए, एक स्पीकर होता था। यहाँ पे बैटरी प्लस कीजिए और आपको ये वॉल्यूम होता था ज़्यादा और कम करने के लिए आवाज़। ठीक है, और ये वाला गाइस काफ़ी अच्छा जो है कि ब्लूटूथ मॉड्यूल है। इसमें आपको यहाँ 5 वोल्ट इन करना है और यहाँ पे आप आउट ले सकते हैं। जो हमारा लेफ़्ट राइट सिग्नल है ऑडियो का, वो यहाँ से आउट होता है। तो गाइस ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन वीडियो थी। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो गाइस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें।